the hurdles, the challenges that the Central Bureau of Investigation has to go through in this particular case. While the rape and murder case has been handed over to the CBI for investigation after the intervention of the Calcutta High Court, there are many challenges before this investigating agency at this given point. Let's take you through some of them that's been coming to the front for now. Allegations of evidence at the seminar room being tampered with. Are there more people involved than Shaunjoy Roy? These two are very important questions, because remember yesterday there was an update that had come in of construction work having begun in the neighboring areas, the adjacent areas of the seminar hall, which in fact was later alleged that it was because of tampering evidence. The culprits involved, or the culprit involved, had in fact been trying to tamper with evidence for which that construction work had begun. That is one major challenge. Again, how many culprits are involved in this given case? Because the post-mortem report clearly suggests that it is not an incident. It's not the kind of brutality that can be inflicted. The kind of injuries that's been inflicted upon this particular woman cannot be done by one person. How authentic are the viral chats, that audio clip that had come out from some of the college students who in fact remain to be unknown, they're still anonymous, and the phone records that have come to the front, how authentic are they? How verifiable are they? Will political pressure affect statements of the complainants? That is another very big question that's coming in at this given point. What political implications does this particular statements that in fact have come to the fore, what political pressure can affect these statements? What are the implications it may have on the investigation of this given case? Evaluating the forensic evidence collected by State Forensic Lab. What was the victim about to reveal? Again, these are two very different topics, but two very important concerns we are looking at. The forensic evidence that has been collected by the State Forensic Lab, what is that to reveal about the culprits involved? And what was the victim about to reveal? Because even when we were speaking to some of our colleagues from Kolkata, they have said that there is a possibility of a racket that this woman, that this victim knew about, which is why this case in fact has come to this, which is why the incidents culminated to such a grave point. But is this true or not? That is still yet to be verified. Body burnt, so no chance of another autopsy. That is another question. Why was the body burnt so soon? Why was there not another autopsy done to understand the injuries better, in greater depth, to help the forensic reports, to help the research, to help the probe that's in fact been going on in this case? CBI has to rely off post-mortem report done by the West Bengal police. That is another particular point that we have been discussing. With that, in fact, we have our colleague Ranjit Dhar, who's joining us on the broadcast to bring us more details. Ranjit, a very good morning to you. Aap hame ye bataein pehle ki CBI ki team pahunch chuki hai Kolkata mein. Abhi hame kya jankari mil rahi hai, kyunki unko ek report aaj budhwar hai, aaj subah 10 baje tak unko submit karna hai. To unki abhi tak ki kya बातचीत रही है पुलिस के साथ, उन्होंने इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक क्या क्या स्टेप्स लिया है, क्या क्या मेजर्स लिया है, क्या क्या हुआ है कोलकाता में? अब जो सीबीआई की टीम वहां पहुंच चुकी है, आप हमें ये सारी जानकारी दें। देखिए, दिल्ली से एक विशेष सीबीआई का एक विशेष दल कलकत्ता में आ चुके हैं, एवं कलकत्ता एयरपोर्ट से उन लोग निकाल के अभी न्यू टाउन में बीएसएफ गेस्ट हाउस में है, एवं इस दल में 7 से 8 एक्सपीरियंस टीम आए हैं, जिसमें से जो फॉरेंसिक टीम है, फॉरेंसिक टीम वाले आए हैं, उसमें से आधा टीम जाएंगे आरजी कर अस्पताल में, जो पीओ प्लेस ऑफ ऑकरेंस है उधर से सरकमस्टेंशियल एविडेंस कलेक्ट करेंगे, कलेक्ट करने के बाद और एक टीम जाएंगे सियालदा कोर्ट, जो एक्यूज्ड को गिरफ्तार किया गया कलकत्ता पुलिस टाला पीएस ने, उसको लेके उसको अपना हिफाजत में लेके उसको जिज्ञासाबाद करेंगे, उसको बारंबार जिज्ञासाबाद करेंगे उस दिन उस रात को क्या घटना घटी थी और कौन कौन थे इस हत्याकांड में एवं धर्षण में, एवं
चीज लेके इसका बात आएंगे सीजीओ कॉम्प्लेक्स में। सीजीओ कॉम्प्लेक्स में ये आपको मालूम है कि हाई कोर्ट के तत्वावधान में ये केस शामिल किया गया, सीबीआई को दिया गया है एवं ये सीबीआई केस के ऊपर सब कुछ निर्भर है। एवं जो शोक आरजीकर अस्पताल से एविडेंस कलेक्ट करेंगे एवं सीट से जो एविडेंस कलेक्ट करेंगे सब कुछ मिला के लेके उसका बाद ही सीबीआई तदंतकारी आधिकारिक दल और तदंत को आगे लेके जाएंगे। जी रंजीत जी, और एक बात हमें बताएं कि ये जो क्राइम साइट है उसके जो निकटवर्ती क्षेत्र में शुरू हुए अवैध निर्माण, ये जो इलीगल कंस्ट्रक्शन हुआ है ये जो शुरू हो गई थी सेमिनार हॉल के एकदम एडजेसेंट में ही, इसके बारे में हमें क्या पता चल रही है? क्योंकि कहा जा रहा है कि ये जो कंस्ट्रक्शन है ये किया जा रहा था ताकि एविडेंस को टैम्पर कर सकते हैं, क्या इस बात को वेरीफाई किया गया है? इसके बारे में हमारे पास और क्या जानकारी आई है अभी तक? देखिए जो प्लेस ऑफ ऑकरेंस है उसका बाजू वाले जो तोड़ भांग कर रहे हैं इसका लिए काली जो महिला कमीशन का टीम आए थे उन लोग एकदम बोले थे जो ये काम बंद होना चाहिए क्योंकि सर्कमस्टेंशियल एविडेंस अर्थात ये पारिपार्शिक तत्व प्रमाण नमूना जो संग्रह करने वाला है वो एविडेंस टेम्पर हो सकता है, इसीलिए आपको इमीडिएट काम बंद करना पड़ेगा। इसका बाद ही देखा गया जो काम बंद हुआ क्योंकि इसका काम कैसे चालू हुआ ये लेके एक चपान पर चल रहा है राजनीतिक जो दल का अंदर, इसीलिए जो आरजीकर का चिकित्सक लोग है ट्रेनिंग चिकित्सक लोग है वो लोग विक्षोभ प्रदर्शन कर रहे हैं आरजीकर का बाहर क्यों ये प्लेस ऑफ ऑकरेंस का सामने सेमिनार हॉल का सामने सेमिनार हॉल से 5 फीट दूर में क्यों तोड़ भांग किया गया है इसी लेके जांच पड़ताल चल रहा है। और रंजीत जी आप हमें ये भी बताएं, ये हमारे व्यूअर्स को इनफैक्ट हम अपने स्क्रीन्स पे अभी दिखा रहे हैं ये जो पोस्टर आई है रात दखल करो द नाइट इज आवर्स, रात हमारी है, ये जो मूवमेंट बहुत ही यूनिक एक मूवमेंट हम देख रहे हैं जो नेक्स्ट 45 डेज के लिए चलने वाला है, नेक्स्ट 45 लोकेशंस पे इनफैक्ट चलने वाला है ये मूवमेंट, इसके बारे में और ये नेक्स्ट कुछ दिनों तक चलेगा बंगाल में जो हमें पता चली है। बहुत सारे लोकेशंस के हमें इंफॉर्मेशन मिली है जहाँ पे ये मूवमेंट शुरू होने जा रहा है, ये एक स्टूडेंट मूवमेंट है जो वो शुरू कर रहे हैं, इसके बारे में आप हमें क्या जानकारी दे सकते हैं? क्योंकि ये एक राजनीतिक प्रोटेस्ट नहीं है, ये एक मूवमेंट है जहाँ पे महिलाएं सामने आ रहे हैं, लोग इनफैक्ट कोलकाता में एट दिस पॉइंट सामने आ रहे हैं इस विक्टिम के लिए जस्टिस मांगने के लिए, इसके बारे में आप हमें क्या बता सकते हैं इस प्रोटेस्ट के बारे में या फिर इस मूवमेंट के बारे में? देखिए इस मूवमेंट के बारे में आज रात 10:30 से 11 बजे तक कलकत्ता का जितना भी तिलोत्तमा लड़कियां लोग हैं जितना भी महिलाओं हैं उन लोग प्रोटेस्ट करने के लिए रास्ते में उतरेंगे। ये एक अभिनव प्रोटेस्ट है जो कि रात को लड़की लोग रास्ते में राजपथ में उतरेंगे एवं प्रोटेस्ट दिखाएंगे तिलोत्तमा अर्थात ये जो आजीवर में जो खून हुआ अर्थात डॉक्टर का रेप करके खून कर दिया गया इसका प्रोटेस्ट मिलना चाहिए, इसीलिए आज तक स्वाधीनता दिवस है और उसका अगले वाला दिन रात को ऐसे प्रोटेस्ट होगा एकदम प्रोटेस्ट होगा, कोई भी राजनीतिक दल का झंडा लेके नहीं प्रोटेस्ट होगा, आम आदमी लोग आम लड़कियां लोग आम आदमी सब रास्ते में भीड़ जमाएंगे, इसका प्रतिवाद होगा प्रोटेस्ट होगा, जितना जल्दी हो सके एक्यूज्ड को पकड़ के उसको जल्द से जल्द सजा दे के उसका वो जो तदंत है तदंत खत्म करे, इसलिए आज राजपथ में 10:30 से 11 बजे तक महिलाओं लोग कलकत्ता और पश्चिम बंगाल के सारी इलाकों में ऐसे ही प्रोटेस्ट दिखाएंगे। रंजीत जी आपसे एक आखिरी सवाल है जो कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट पे सवाल उठाया जा रहा है कि ये जो ऑटोप्सी रिपोर्ट जो फर्स्ट ऑटोप्सी रिपोर्ट जो आई थी उसके बाद हमने जिस जल्दबाजी में बॉडी को बर्न होते हुए देखा हुआ है कि ये बॉडी बहुत ही जल्दी इनफैक्ट अथॉरिटीज़ ने जो अंतिम संस्कार है वो करवा दिया इस बॉडी का, एक सेकेंड पोस्टमार्टम रिपोर्ट का मौका ही नहीं मिला,
ये सीबीआई के लिए इस पूरे प्रोब में कितना बड़ा चैलेंज हो सकता है, आप ये अगर हमें बता सके तो? एकदम सीबीआई के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है, क्योंकि जो ऑटोप्सी सर्जेंट एक विशेष टीम तैयार करके पोस्टमार्टम किया है, जिधर में ऑटोप्सी सर्जेंट रहा एवं ऑटोप्सी सर्जेंट का जो ऑटोप्सी रिपोर्ट है से रिपोर्ट और उसका बॉडी का संस्कार कर दिया गया, उसका बाद भी जो पारिपार्श्विक तथ्य प्रमाण नमूना वो सब संग्रह करके अर्थात इकट्ठा करके उसको कलेक्ट करके कितना मिल सकता है, अर्थात वो जो हॉल से कितना सर्कमस्टेंशियल एविडेंस मिल सकता है उसका ऊपर वित्ती करके सीबीआई तंत्रकारी विशेष तंत्रकारी टीम वो तंत्र आगे लेके जा सकता है। फिर भी चैलेंज है, इसीलिए कल से सीबीआई का विशेष एक दल, कलकत्ता के विशेष एक दल वो लोग गया था ताला थाना के जो सीडी एवं एफआईआर कॉपी है वो कलेक्ट किया, वो अपने सीबीआई एक एफआईआर किया, उसका बाद जो सीट स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम जो गठन कर दिया गया था उसका साथ जी रंजीत जी जी रंजीत जी थैंक यू हमें ये सारी जानकारी देने के लिए। ऑन योर स्क्रीन्स लेडीज एंड जेंटलमैन यू कुड सी द सीबीआई टीम, इनफैक्ट दैट्स रीच्ड कोलकाता एंड इज टू कंटिन्यू विद देयर प्रोब, एंड रिमेंबर द फर्स्ट रिपोर्ट इज टू गो इन बाय 10 AM टुडे। दीज आर द बिगेस्ट डेवलपमेंट्स वी आर ब्रिंगिंग टू यू इन दिस पर्टिकुलर केस। दिस इज इनफैक्ट देम, दे हैव रीच्ड द सीपीओ कॉम्प्लेक्स हियर इन कोलकाता। These are the visuals that we in fact are bringing to you, and quite a few hurdles, quite a few challenges they have in this given case that they will have to look into, as we were just discussing with our colleague Ranjit. But well, with that, these are the latest developments we are bringing to you from Kolkata, a story that we are very closely tracking and will continue to track through the day and bring you all the latest developments of